आपके सीतामढ़ी जिले का पहला वाटर पार्क बनकर तैयार है, तो देरी किस बात की। आप सब हो जाइए तैयार। बरियारपुर 4 लेन के नजदीक रुपोली रूपहारी जिले का पहला वाटर पार्क बनकर तैयार है। वाटर स्लाइड्स, वेव पूल और झरने के दृश्य। बरियारपुर 4 लेन के नजदीक रूपहारा रुपोली में अब मस्ती और रोमांच का पूरा इंतजाम। परिवार और दोस्तों के साथ एंजॉय करते लोग।